तो स्वागत है आप सभी लोगों का मेरी ये दूसरी वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, अगर आप नए हैं तो प्लीज लाइक कर लीजिए। अरे ये क्या है? ये किसी ने गाने लगाए थे। पूरी वीडियो खराब कर देनी चाहिए थी इसने। तो गाइस, मैं आपको कह रहा था ये मेरी दूसरी वीडियो है। आप अगर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए मेरा चैनल। तो गाइस, अब मैं सोच रहा हूँ बूट कैंप चलते हैं। तो बूट कैंप चलेंगे क्योंकि वहाँ M762 जल्दी से मिल जाती है। गाइस, मैं अपने टीममेट्स को नहीं जानता तो इसलिए मैं नहीं करूँगा उन्हें। गाइस, अगर आप मुझसे पूछेंगे कि मैं प्रो हूँ, नहीं, मैं प्रो नहीं हूँ। मैं अभी नूब नहीं हूँ, मतलब नूब तो नहीं हूँ, प्रो भी नहीं हूँ, पर चलो थोड़ा बहुत जानता हूँ, वैसा हूँ। अरे बाबा, कोई नहीं आया लगता। चलो ये वाला यहाँ पे जाएंगे फिलहाल, क्योंकि यहाँ ब्रिजेस पे सबसे ज्यादा लूट मिलती है मेरे हिसाब से। एक लगता नहीं कोई आया है। देखा, कार 98 मिल गई। बस अभी और क्या चाहिए? अभी कुछ नहीं चाहिए। अरे यहाँ पे दिवाली किसने शुरू कर दी? आज मैं एक ही चलाने की सोच रहा हूँ। चलो आज एक ही चलाते हैं। अगर M4 मिली तो मैं एक को छोड़ दूंगा। मिल गई। अभी मैं एक छोड़ रहा है। तो एक थोड़ा एमो ड्रॉप कर देते हैं। उठाऊं क्या? चलो उठाता हूँ। अभी चलो लेने चलता हूँ इसका, जो एमओ मैंने ड्रॉप किया था। ये नहीं, मेरी ड्रॉप की है एमओ। वो एके नहीं, ये नहीं मेरी ड्रॉप की। 3x मिला। अरे वाह,
सारा कुछ ही मिल गया ऑलमोस्ट मुझे। वर्टिकल ग्रिप इसके लिए बेस्ट है, तो मैं वर्टिकल ग्रिप खोज रहा हूँ। और मेरे पास कंपोसेटर है क्या? हाँ कंपोसेटर है, तो मैं सप्रेसर नहीं लगाऊंगा क्योंकि भाई इसका रिकॉइल बहुत ही बेकार, बहुत ही मतलब हाई लेवल का रिकॉइल है इसका। जब मैंने पहली बार चलाई थी बॉट से तो अलग ही मजा था, मतलब था तब नया नया तो अरे वाह तेरे पास ये गन, सभी लोग पूछ रहे थे, मतलब जो भी टीममेट थे, तब अलग मजा था इसका। अभी तो ये लीगली अनाउंस हो गई है इसलिए। स्पेस खाली कर। अबे किसने मारा? फ्रेम ड्रॉप हो रहा है। वो कार 98 चलाते हैं 4x वाला। किसी को ढूंढते हैं, ढूंढते हैं। भाई ये मेरी दूसरी वीडियो है, तब मतलब इतना प्रोफेशनली मत ले लेना क्योंकि मैं इतना प्रो प्लेयर तो नहीं हूँ। चलो चिकन करने की कोशिश करेंगे। अरे पिछले मैच से कार 98 ही कर रही है हर बार। पिछली बार मैंने वर्टिकल ग्रिप संभाल के रखी थी कि चलो नई गन मिलेगी उस पे लगेंगे, हम 7 पे चलाएंगे, पर मिला ही नहीं। अब मिल गया है तो वो नहीं मिल रही। चलो तब तक लाइट ग्रिप के साथ चलाते हैं काम। चलो ये क्या हुआ? अरे बड़ी खतरनाक आवाज है एकदम। लैग क्यों कर रहा है? ऑटो पिक भी नहीं कर रहा। चीक पैड निकालते हैं, ये लगाते हैं।
जो अपडेट आया इसके बाद आरपी भी कम हुई। उसके बाद अभी मैं चौथी या फिर पांचवी बार खेल रहा हूँ, क्योंकि टाइम नहीं है भाई, वो पेपर एग्जाम वगैरह सारा कुछ। हाँ यही, अरे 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 किसने मारा, किसने हेडशॉट। एकदम डर गया था मैं तो। क्या है मेरे पास एक्स्ट्रा, ये भी एक्स्ट्रा है। 2x चलो रख लेते, कभी कभी काम आ जाता है। कौन है, कौन है, कौन हो रहा? चिल कौसे। तुम खतरनाक आउटपुट है इसकी। अरे कोई 6x नहीं लेके घूम रहा। चलो छोड़ो, एक फ्रैंक ग्रेनेड से क्या फर्क पड़ता है। भाई सारा कुछ सप्रेस लेके घूम रहा था। तो चलो। अरे किसने मारा? अच्छा ये तू है, मुझे लगा अपना ही का बंदा है। अरे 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 अरे, चलो एआर का सप्रेसर गाइस ड्रॉप करते हैं। अरे ये क्या, लेवल 2 का डैमेज हेलमेट उठा लिया था। गाइस मैं फिर से बोल रहा हूँ, मुझे प्रोफेशनली मत जज करना, क्योंकि अरे अरे रेड डॉट है इसके पास। गाइस कार 98 के बारे में मुझे एक बात बिल्कुल पसंद नहीं है, कि उसका जो साइज है वो बढ़ नहीं सकता। ये बात मुझे बहुत बेकार लगती है। सारा कुछ उठ गया। दो तो पेन किलर, क्या करूं। वर्टिकल ग्रिप मिल गई। अरे भाई, अरे सर्कल में भी जाना अभी काफी दूर है, मैंने सर्कल की तरफ ध्यान ही नहीं दिया। ओह सॉरी। यार एक तो ना नेटवर्क स्लो हो गया रात को। कितनी दूर है सर्कल? अरे 300 मीटर अभी पड़ा है। भाग भाग, ठीक है बॉस।
पास ही में हूँ, सिर्फ 200 मीटर पड़ा है। अरे अरे, शायद पहुंच जाऊंगा अगर यहीं पे रुक जा सर्कल। चलो बच गया। अरे अरे अरे, किसने, तू किसको मार रहा था ये? हेलो बेटा। किल्स का भूखा हूँ मैं तो। अरे गाड़ी गाड़ी चाहिए, गाड़ी चाहिए, गाड़ी गाड़ी गाड़ी। लैग हो रही है अभी भी क्या? भाई बहुत ही अच्छी चल रही है, कंपोजिट है, एक्सटेंडेड क्विक ड्रॉ। अबे कौन मारा? घर से मार रहा है कोई? कहाँ है तू? अच्छा ये रहा। बेटे अपने पापा से पंगे नहीं लेते। कहाँ है तू? डैमेज इतना दिया भाई। चलो चलो एक बार मार ही लेते हैं, कई बार कोई आ ही जाता है। काफी सारा कुछ है। अरे मार ही दिया उसने। चलो गाइस, एक ही आदमी और है, मारने की कोशिश करेंगे पूरी पूरी। अभी देखते हैं, हमारी कोशिश रहती है आधी अधूरी या फिर हो जाती है पूरी। बस कोई खेल ना जाए। मैं डीयू रिकॉर्डर यूज कर रहा हूँ।
वो प्ले जोन से जाएगा या फिर हमले से जाएगा। हमारी टीम मार सकती है उसे। चलो आखिरी है, शॉट लगाते हैं एक। कई बार दोस्त से ज्यादा रैंडम प्लेयर अच्छे रहते हैं। पिछली बार भी रैंडम थे प्लेयर, उसमें भी चिकन डिनर था। ओह यस, हम जीत गए। अरे ये क्या हो गया, क्लैपिंग करनी थी। अरे अरे अरे, यस। चलिए एक शॉट ले लेते हैं और इसी के साथ वीडियो को बंद करते हैं। बाय गाइस।